हेलो दोस्तों, आज मेरी छुट्टी है और मैं घर पर बोर हो रहा था, तो मैं सोचता हूँ अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाने की। तो सबसे पहले मैं नहाकर रेडी हो जाता हूँ। उसके बाद मेरा दोस्त मुझे लेने आ जाता है और फिर हम निकल जाते हैं द नेचर वॉक। तक सिर्फ इसके बारे में सुना था, आज देख भी लेते हैं कैसी जगह। तो मैंने जहाँ जाकर देखा तो यहाँ का व्यू बहुत प्यारा था। जाता हूँ सोने की सीढ़ियों पर और मैं गिरते गिरते बच जाता हूँ। अब इसे सोने की सीढ़ी क्यों कहा जाता है ये तो मुझे भी नहीं पता। जब मैंने ऊपर आकर देखा तो यहाँ का नजारा देखने लायक था। नजारा देखने के बाद मैं नीचे आ जाता। अभी मुझे याद आया, लेडीज फर्स्ट, तो हम अपनी महिला मित्र को पहले नीचे उतरने देते हैं और साथ में मैंने यहाँ से ताजमहल का नजारा भी देखा। फिर थोड़ा झूलने में लग गए। झूलने में के बाद मैंने एक हाथी और एक मेंढक को एक साथ देखा। क्या आपको हाथी दिखा? कमेंट में जरूर बताना और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।